भाई लोग हंसेंगे, गिराओगे तो मजाक उड़ाएंगे। सुन, हार मानने वाला ही भीड़ में गुम हो जाता है और डट कर लड़ने वाला ही लेजेंड बनता है। तू सही कह रहा है भाई, हम हारने के लिए पैदा नहीं हुए। क्योंकि यही है असली स्ट्रीट का रूल। Legends never quit.